एक छोटी सी प्यारी सफेद और नारंगी किटन स्कूल की यूनिफॉर्म में, छोटी सी नीली शर्ट, टाई और टोपी, अपने क्लासरूम में घुसती है, हाथ में एक लंच बॉक्स। क्लास में बैकग्राउंड म्यूजिक बजता है, बच्चों वाला फन बीट, मियाऊ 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 रीमिक्स। किटन अचानक डेस्क पर चढ़कर नाचना शुरू कर देती है, पंजे हिलाना, पूंछ घुमाना, एक पाव उठा के कटकट डांस करना। बाकी छोटे किटन्स भी जुट जाते हैं, पूरा क्लासरूम मिनी डांस फ्लोर बन जाता है। एक किटन